सो गाइस ये कार शेवलेट की बीट है और इस कार के इंजन को स्टार्ट करते ही इसे इंजन से एकदम अजीब सा साउंड आ रहा है। वैसे तो भाई ये साउंड कोई ज़्यादा बड़ा चीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी आप सुनो कि इसका आवाज़ कितना ज़्यादा है। बहुत लोगों को साउंड सुन के ही समझ में आ चुका है कि भाई इस गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है, लेकिन जिन लोगों को समझ नहीं आया वो सबसे पहली बात प्रॉब्लम देखो। इस कार में इशू है इंजेक्टर के वॉशर का। तो भाई इंजेक्टर का कंप्रेशन लीक ना हो इसलिए इसमें वॉशर लगा हुआ होता है और वो वॉशर शायद ख़राब हो चुका है, इसीलिए इसका जो इंजेक्टर का साउंड है वो बाहर आ रहा है। कोई ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, ये एकदम छोटा सा चीज़ है। कभी कभी गाड़ी का जो इंजेक्टर वॉशर है वो लीक हो जाता है, इसलिए ये साउंड आने लगता है। वॉशर को चेंज करवाते ही आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लाइक कर दो और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना।